2-3 हफ्तों से लगातार खांसी हो रही है। ध्यान दो, ये नॉर्मल कोल्ड नहीं, टीबी का सीरियस सिम्टम हो सकता है। आज हम बात करेंगे टीबी के इंपॉर्टेंट सिम्टम्स के बारे में जो आपको इग्नोर बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ध्यान से समझो हमें। सबसे कॉमन सिम्टम है 2 से 3 हफ्तों से ज्यादा चलने वाली लगातार खांसी। अगर ऐसा हो तो तुरंत चेकअप करवाना चाहिए। अगर खांसी के साथ स्पूटम में थोड़ा भी ब्लड आ रहा है तो ये टीबी का सीरियस वार्निंग साइन हो सकता है। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और ऐसे ही वीडियोस के लिए फॉलो जरूर करो।